बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि प्योटोन ऑडियोमेट्री टेस्ट हम कैसे करते हैं। प्योटोन ऑडियोमेट्री टेस्ट में दो तरह के टेस्ट होते हैं, एक एयर कनेक्शन हेयरिंग टेस्ट और बून कनेक्शन हेयरिंग टेस्ट किया जाता है। तो आज हम एयर कनेक्शन हेयरिंग टेस्ट करेंगे। तो एयर कनेक्शन हेयरिंग टेस्ट जब भी हम करते हैं तो सबसे पहले हम बच्चे की ओटोस्कोपी करते हैं और चेक करते हैं क्या बच्चे की ऑडिटरी कैनाल में कोई वैक्स तो नहीं है, कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, कोई फंगस वगैरह तो नहीं है। और उसके अलावा टाम्पैनिक मेम्ब्रेन को चेक किया जाता है, क्या उसमें कोई होल वगैरह तो नहीं। पहले एक एयर को चेक किया जाता है ओटोस्कोपी, फिर दूसरे एयर की जो है ना ओटोस्कोपी की जाती है और चेक की जाती है क्या उसमें कोई वैक्स तो नहीं है, कोई इन्फेक्शन तो नहीं है या कोई फंगस वगैरह तो नहीं है। तो उसके बाद फिर हम बच्चे का जो है ना एयर कंडक्शन हेयरिंग टेस्ट करते हैं। एयर कंडक्शन हेयरिंग टेस्ट से हमें बच्चे की डिग्री ऑफ हेयरिंग लॉस का पता चलता है कि बच्चे का डिग्री ऑफ हेयरिंग लॉस क्या है, माइल्ड है, मॉडरेट है, सवेयर है या प्रोफाउंड है। तो एयर कंडक्शन हेयरिंग टेस्ट करने के लिए हम बच्चे को ये हेडफोन लगाते हैं। हेडफोन की एक साइड जो है ना वो रेड होती है और एक साइड ब्लू होती है। रेड फॉर राइट ईयर और ब्लू फॉर लेफ़्ट ईयर जो है ना। ये बच्चे को हम पहले हेडफोन पहना देते हैं और फिर उसके बाद बच्चे को थोड़ी इंस्ट्रक्शन देते हैं कि जब आपके राइट ईयर में आवाज़ आए तो आपने हाथ ऊपर करना है, ठीक है। तो जब भी हम टेस्ट स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले 1K के ऊपर टेस्ट को शुरू किया जाता है, टेस्ट किया जाता है। 1K के ऊपर बच्चे को चेक करेंगे। जहाँ बच्चा रिस्पांस दे वहाँ 3 मरतबा एक फ्रीक्वेंसी के ऊपर चेक करें। 2 मरतबा अगर बच्चा रिस्पांस करता है तो फिर उसके बाद जो है ना उस डिग्री को हम क्या करते हैं, ऑडियोग्राम के ऊपर मेंशन कर देते हैं कि फ़र्ज़ करें कि यहाँ बच्चे ने 1K के ऊपर 110 के ऊपर जो है ना वो रिस्पांस किया है। तो 110 के ऊपर हम क्या कर देंगे, ओके कर देंगे। और फिर उसके बाद 2K के ऊपर चेक करेंगे। बच्चे ने 110 पर फिर रिस्पांस किया है तो 110 के ऊपर फिर 4K के ऊपर चेक करेंगे। 4K के ऊपर बच्चे का कोई रिस्पांस नहीं है तो वहाँ एरो डाल देंगे। 8K के ऊपर चेक करेंगे, कोई रिस्पांस नहीं है, वहाँ हम एरो डाल देंगे। और फिर दोबारा 1K के ऊपर फिर दोबारा चेक करेंगे क्या 110 पर बच्चा जो है ना वो रिस्पांस देता है। बच्चा रिस्पांस देता है तो इट मीन्स उसका जो सही रिप्लाई कर रहा है। फिर 500 के ऊपर चेक करेंगे। बच्चा 100 के ऊपर रिस्पांस कर रहा है। वन 100 के ऊपर 2-3 मरतबा जब हम चेक कर लेंगे तो बच्चे का रिस्पांस 100 के ऊपर दर्ज करेंगे। फिर 250 के ऊपर चेक करेंगे। वहाँ बच्चे का नो रिस्पांस है, 100 के ऊपर वहाँ एरो डाल देंगे। तो इस तरह एक एक फ्रीक्वेंसी के ऊपर हम चेक करते हैं और बच्चे का डिग्री ऑफ हेयरिंग लॉस जो है ना वो हमें पता चलता है। उसका रिज़ल्ट जो होता है वो हम ऑडियोग्राम के ऊपर मेंशन करते हैं और वहाँ देखते हैं कि बच्चे का अपना जो हेयरिंग लॉस है वो कितना है। तो
इसको हम अगर चेक करें तो बच्चे का जो हेयरिंग लॉस है वो प्रोफाउंड लेवल के ऊपर है। तो इस तरह हम एक एक फ्रीक्वेंसी के ऊपर चेक करते हैं और बच्चे की डिग्री ऑफ हेयरिंग लॉस का इस टेस्ट से हमें पता चलता है। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।